सारा ये साथ खुलेगा और एक फ्रेम पे अटकेगा फिर कहाँ बनेगी मतलब शोर मचा रहा अब इसका मुंह घुमा के गाड़ी की तरफ कर दे ये लगेगा तो चलता रहेगा तो ऊपर में ठंडी हो जाती है एकदम। हाँ ठंडी तो हो जाती है। सूंघता हुआ थोड़ा होता है।
I am loving. मनु हाँ भाई पास किधर रखा था मैं मम्मा बहुत ठंडी हो गई है। ये नीचे तो तब के लिए होल्ड कर लेते हैं हाँ लकड़ियाँ तो अभी थोड़ी देर में खत्म हो गई शेयर कर लोगी? मम्मा मम्मा करूँगी बाद अगर मैं ऐसे तो वो देखूंगी किसी के ऊपर चाचू की भी आपकी जितनी हाइट होनी थी नहीं बेटा अभी नहीं दे सकते, हम सॉरी। आकर यम्मी नहीं खाया इसने? इतना करा दिया पूरी बाल्टी भर के। मैं भी देखती कितना खेलेगी। यम सही है टमाटर मीठा है रास्ते बहुत ऑन एंड ऑफ थे ना यार थोड़े टाइम में मॉनसून आ जाएगा शांति में बैठो बातें करो अक्षय सारा स्वेट लेके मैं पछता रखा हूँ ताकि डैडी दिखे। ये तो तेरे दोस्त ने गिफ्ट किया नहीं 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 मिलेगी नहीं इसमें वो। डाल दे भाई
तो कौन रुकेगा? आप चाचू को गोदी में जा रहे हो।
डैडी बस 1 मिनट रुको मैं ये वाला मैसेज देख लूं और फिर ये देख लूं ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर